एक गांव में चीकू नाम का एक मुर्गा रहता था। लेकिन चीकू कोई साधारण मुर्गा नहीं था। वह समय का बहुत पाबंद था। रोज सुबह सूरज निकलने से पहले ही जोर से बांग देता, कुकड़ू कू। सारा गांव उसकी बांग सुनकर उठ जाता। किसान खेतों में चले जाते, बच्चे स्कूल की तैयारी करने लगते और औरतें अपने कामों में लग जातीं। गांव वाले उसे प्यार से कहते थे, चीकू अलार्म क्लॉक। लेकिन एक दिन शहर से एक आदमी गांव आया। वह अपने साथ एक असली अलार्म क्लॉक लाया। सब लोग हैरान रह गए कि ये घड़ी खुद ब खुद बजती है। अब हमें चीकू की जरूरत नहीं, एक किसान बोला। बेचारा चीकू उदास हो गया। उसे लगा कि अब वह किसी के किसी काम का नहीं रहा। अगली सुबह अलार्म घड़ी तो बजी, लेकिन बिजली चली गई और घड़ी बंद हो गई। गांव के लोग सोते रह गए। बच्चों का स्कूल छूट गया। दूध उबल कर गिर गया और खेतों में पानी बर्बाद हो गया। तभी एक छोटी सी बच्ची माँ ही चीकू के पास आई और बोली, चीकू भैया, प्लीज बांग दो ना। चीकू ने पूरी ताकत से बांग दी, कुकड़ू कू। गांव वाले घबरा कर उठ बैठे। उन्होंने समझा कि चीकू सिर्फ एक मुर्गा नहीं है, वह उनका सच्चा दोस्त है, जिसे न बिजली चाहिए न बैटरी। उस दिन के बाद अलार्म क्लॉक एक कोने में रख दिया गया और चीकू को फिर से इज्जत मिल गई। अब हर सुबह लोग खुशी से उसकी बांग सुनकर उठते और चीकू गर्व से सीना तान कर बांग देता, जैसे कह रहा हो, मैं हूं असली अलार्म क्लॉक।